बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। ज़िंदगी बहुत ही मज़े और सुकून की गुजर रही होगी। जी व्यूअर्स, आज हम कोई रेसिपी तो नहीं, ये भी एक रेसिपी कह सकते हैं, होम रेमेडीज़ यानी कि इसे घरेलू टोटके से इलाज। आजकल मौसम ऐसा है कि खांसी बहुत ज़्यादा है, कफ़ हो रही है और ड्राई कफ़ है ना, जिसका इलाज बहुत मुश्किल हो गया है ना। चलें जी, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें ना। बेल आइकन को भी आप प्रेस कर सकते हैं। व्यूअर्स, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ले ली है चीनी, बहुत थोड़ी सी, आप चीनी जितनी भी आप लेना चाहें। मैंने ये 50 ग्राम चीनी ली है। इसके फ्लेम कर लेते हैं अपना ऑन। आप यकीन करेंगे, ये इस ऐसी रेसिपी है, ऐसी एक ये छोटा सा टोटका है जिसकी मदद से आपकी खांसी हो जाएगी दूर। फिशू, ये आप देख सकते हैं कि मैंने फ्लेम कर दी है स्लो। बहुत स्लो फ्लेम पे पकाएंगे, ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे नहीं करेंगे। उसके भी मैं आपको बताती हूँ क्या रीज़न है ना, वो भी मैं आपको टिप देती हूँ। ये मैंने ले लिया देसी घी, असली देसी घी। आपने इसमें देसी घी इस्तेमाल करना है, इसके अलावा नहीं इस्तेमाल करना है। ये नहीं आप बनस्पति में यूज़ कर लें, नहीं, फिर ये फ़ायदा नहीं होगा। जो मैं आपको बता रही हूँ, आप वही टिप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके अंदर हम डाल के बहुत स्लो फ्लेम पे इसे मिक्सअप कर लेते हैं, बहुत ज़बरदस्त सा माशाल्लाह। बहुत, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करेगी ना। आपको ड्राई कफ़ है, आप जितने मर्ज़ी सिरप पी लीजिए, जो मर्ज़ी मेडिसिन ले लीजिए, आपकी कफ़ नहीं ख़त्म हो रही। आप एक दिन ये यूज़ करें और इंशाअल्लाह ताला ज़रूर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हमारी कफ़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है ना। आपके सामने मैं ये बनाऊंगी और ये बहुत इजी है। कुछ लोग मानते नहीं हैं इस चीज़ को और बहुत ज़्यादा मिकदार में आप ले रहे होते हैं मेडिसिन, एंटीबायोटिक खा रहे होते हैं 5 डेज़ 7 डेज़, लेकिन आपकी ड्राई कफ़ आपका पीछा नहीं छोड़ रही होती। रात को आप जाग रहे हैं, डेज़ में आप वर्क कर रहे हैं, तो कोई मसला नहीं है ना। इस तरीके से आप बनाएं। आपको ये कितने टाइम लगेगा? 5 मिनट लगेंगे और आप बेहतरीन। और इसको आप स्टोर कर लीजिए, ये नहीं कि आपने जिस टाइम पे बनानी है उसी टाइम पे खाएं, नहीं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त। अब ये देख, पहले दानेदार इकट्ठी होना स्टार्ट हो जाती है और अब ये हल्का हल्का सा पक रही है ना। स्लो स्लो फ्लेम पे हम इसे पका रहे हैं, ज़्यादा हीट अप नहीं हम करेंगे। ये देखिए अब मेल्टिंग इसकी स्टार्ट हो गई है, मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके साथ साथ भी मेल्ट किस तरीके से हो रही है ना। आप इसे बस, आपने इसे चम्मच ज़रूर हिलाना है। अगर आप चम्मच नहीं हिलाएंगे ना, चम्मच के साथ ज़रिए आप नहीं हिलाएंगे तो इर्द गिर्द से यानी कि वहाँ से ज़्यादा पक जाएगी, गोल्डन हो जाएगी और सेंटर से इसका दाना ही रहेगा ना। जिस तरीके से आप देख सकते हैं, यानी कि सेंटर से नहीं पकती ना। आपको इसे इक्वल करने के लिए इसमें चम्मच का इस्तेमाल लाजमी करना पड़ेगा। ये नहीं कि आप इसे छोड़ के चले जाएं और 5 मिनट के बाद आके देखें तो ये तैयार हो, ऐसा नहीं होता। हमने इसमें जो देसी घी इस्तेमाल किया है ना, वो हमने इसको इक्वल कर देना है उसका ना, बेहतरीन। मज़ीद इसका फ्लेम कर लेते हैं स्लो, क्योंकि मुझे लग रहा है इर्द गिर्द से गोल्डन थोड़ा सा होना स्टार्ट हो गया और दरमियान से अभी तक इसका सही तरीके से इस्तेमाल नहीं स्टार्ट हुआ, यानी कि इक्वल नहीं होना स्टार्ट हुई। ये देखें माशाल्लाह से, ये तो एक वो है, यानी कि आप खेलते खेलते भी बना सकते हैं, छोटा बच्चा भी बना सकता है, कोई वो नहीं। ये देखिए हमारी चम्मच के साथ ये थोड़ी सी चिपक गई है, लेकिन इट्स ओके ना। हम एक और चम्मच ले आते हैं, जस्ट अ मिनट। ये इसके ज़रिए हम उतार लेते हैं इसको, ताकि ये अभी तो गर्म है ना, तो ये उतर जाएगी। जब बाद में ठंडी हो जाएगी तो फिर तो ये बिल्कुल भी नहीं उतरती, फिर तो ये ऐसे हो जाती है जैसे वो नहीं होता, पत्थर की तरह सख्त सी ना, बहुत हार्ड हो जाती है। हाँ जी, बेहतरीन से ये इसको इक्वल हमारी होना स्टार्ट हो गई। मैं इसको तेज़ तेज़ हिलाऊंगी ना, ताकि ये जल्दी जल्दी मेल्ट हो जाए और सारी के सारा स्मूथ सा एक हमारा लिक्विड बन जाए ना। हमारा जो तैयार होगी टॉफ़ी, हम इसे टॉफ़ी का नाम दे सकते हैं, चीनी की टॉफ़ी, चीनी और देसी घी की टॉफ़ी। माशाल्लाह, ये देखें कितना हमारी स्मूथ हो गई है। अब बिल्कुल हमारी बेहतरीन से तैयार हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाइक,
वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किया करें। आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा ना, जो कि बिल्कुल फ्री है ना। बेल आइकन को अगर आप प्रेस कीजिए, लाइक के बटन को प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए, इससे मेरा और आपका रिश्ता बहुत गहरा हो जाएगा ना। ये देखें किस तरह हमारी हो गई है टॉफ़ी तैयार, बेहतरीन सी ना। इसे फ्लेम कर देते हैं ऑफ। अब हमने विद इन अ मिनट, अब हमने स्लो काम नहीं करना, स्लो काम हमने वहाँ पे करना था। अब जल्दी जल्दी इसे हमने एक मैंने सांचे में निकाल रही हूँ। आपके पास घर में जो भी सांचा है उसमें आप निकाल लीजिए। मैं ये राउंड शेप में है मेरे पास, और राउंड शेप की हमारी बन जाएगी टॉफ़ी। इसमें हम निकाल देंगे बेहतरीन सा, जितना भी बने। आप थोड़ा सा पहले बना के ट्राई कर लीजिए। आप इसे स्टोर कर लेंगे 15-20 दिन, इससे कुछ नहीं होता, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती, क्योंकि इसके अंदर हमने कौन सा पानी डाला है। व्यूअर्स 10 to 15 मिनट गुजर चुके हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी टॉफ़ी हो गई है तैयार। इस तरीके से हम इसे अपने सांचे में से निकाल लेंगे बेहतरीन सी। अपनी प्लेट में निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। और ये बहुत ज़बरदस्त बनी है। और ये देखिए किस तरीके से इसके अंदर बिल्कुल भी सॉफ्टनेस नहीं है, ये हार्ड सी टॉफ़ी जिस तरह होती हैं वो बनी है। इसे आप खाएं, चूसें। आपने इसे, ये देखें किस तरीके से ये बज भी रही है। आप इसे चूसें, आपने इसे खाना नहीं है, कच कच करके नहीं खाना, ताकि आपके गले को लगे ऑयल और चीनी, यानी कि दोनों का मिलाप। इसके साथ ही हम बादाम भी खाएंगे। जैसे ही आपको कफ हो, ड्राई कफ आपको है, बहुत ज़्यादा है, आप ऐसे करें, अपने साथ अपने पास बादाम रख लें, 2 से 3 बादाम खाएं। आहिस्ता आहिस्ता साथ आप ये भी चूसते रहें। आप देखेंगे 1 दिन में ही आपकी खांसी हो जाएगी बिल्कुल ख़त्म। ये मेरा दावा है कि आप इसके ऊपर, मैं आपको करीब करके दिखाती हूँ, इसके ऊपर शाइन किस तरीके से आई हुई है। ये देसी घी, असली देसी घी की वजह से है। और आपने ये दोनों ही चीज़ें खानी है ना। अगर आप अकेली खाते हैं तब भी आपको कोई यानी कि फ़ायदा होगा, मस्ट होगा। लेकिन आप इसको आलमंड के साथ, बादाम के साथ मिला के खाते हैं तो इसका फ़ायदा डबल हो जाएगा ना, आपको बहुत जल्दी हो जाएगा। अब मैं इसको स्टोर करूँगी। स्टोर करने के लिए मैंने क्या करना है, एक मैं बॉक्स लेती हूँ, किचन से ही मैंने लिया है छोटा सा ना। आप एयर टाइट बॉक्स ले लीजिए, इसमें आलमंड रख लीजिए। मैंने ये बना लिया है। इसे मैं कर दूंगी कवर अप करके, अपने पास रख लूँगी। जैसे ही मुझे ड्राई कफ होगी, मैं इसे इसमें से निकालूंगी 2 बादाम और साथ 1 पीस अपनी टॉफ़ी का, और वो चूस लूँगी ना। आप देखेंगे कि इसकी मदद से आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी खांसी। ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा आपकी खांसी ठीक हुई या नहीं। मैंने तो ये यूज़ किया, मेरी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो गई है ना। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।